अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या हाल है। आज मैं आया फार्म पर, मेरे पास कोई व्लॉग बनाने वास्ते कोई पॉइंट नहीं था। फिर मैंने सोचा चलो अच्छा व्लॉग तो बनाना ही है। मैं कहा चलो आज कोई जोटी भी बेच ला तो व्लॉग भी बन जाएगा, जोटी भी बिक जाएगी। आज उतर जोटी दिखावा। जोटी नवे दूध तो नहीं, नवे दूध हो भी सका नहीं भी हो सकती क्योंकि जोटा फिर रहा बीच ही। बाकी चेक करवा के इंशाल्लाह भाई देवांगे, बगैर चेक करे जोटी नहीं देंगे। जोटी चेक करो माशाल्लाह, ये वाली जोटी चेक करो।